নজর রাখবো পরবর্তী সংবাদে। চার দিন ব্যাপী পূর্বোত্তর যুব উৎসবের শুভ সূচনা অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হয়েছে। যেখানে লক্ষ্য করা গেছে যে পূর্বাশা আরবান হাটেই এই চার দিন ব্যাপী সপ্তম পূর্বোত্তর যুব উৎসবের সূচনা করেছেন যুব বিষয়ক এবং ক্রীড়া দপ্তরের মন্ত্রী টিংকু এবং সঙ্গে উপস্থিত ছিলেন মন্ত্রী শুক্লাচরণ নোয়াতিয়া, বিধানসভার মুখ্য সচেতক কল্যাণী সাহা যুব বিষয়ক ও ক্রীড়া দপ্তরের সচিব প্রদীপ কুমার চক্রবর্তী এবং অধিকর্তা সত্যব্রত নাথসহ সহ অন্যান্যরা সকলের উপস্থিতিতে আজ এই চার দিন ব্যাপী সপ্তম পূর্বর্ত যুব বিশ্ব যুব উৎসবের সূচনা করা হয়েছে এবং এ ক্ষেত্রে আজকে গোটা বিষয় সম্পর্কে কি বলছেন শুনবো। करीब करीब साढ़े आठ सौ यूथ और उनके साथ जो टीचर बाकी लोग उनके साथ आए हैं जो ऑफिशियल्स और पूरा हमारा प्रदेश जो यूथ लोग सबको मैं बधाई देता हूं और इतना सुंदर यहां पे जो कल्चरल प्रोग्राम था हमारे प्रधानमंत्री जी एक छोटा सा नारा कुछ दिन पहले उन्होंने दिया है जो अष्टलक्ष्मी अब हिंदू जो लोग हैं हम बोलते हैं जो हमारे घर के जो धन संपत्थ रक्षा करते हैं। उनको लक्ष्मी माता बोलते हैं तो सही महीने में कल्चरली और आर्ट स्पोर्ट्स हैंड्रीकेप हैं नॉर्थ ईस्ट सही महीने में वो भंडार है जहाँ पे ये एक छोटा सा झलक हम लोगों ने देखा है और हमारा ये जो पूरा नॉर्थ ईस्ट को हम देखेंगे जो आसाम प्रदेश है आसाम प्रदेश में ऐसे बहुत सारे यूथ है जो हमारे आसाम के जो हिस्ट्री है जहाँ पे भूपेन हजारी का हो और अभी जो ये आग, नौजवान जुबेन गर्ग हो उसके साथ हम बहुत सारे स्पोर्ट्समैन जहाँ पे रिया पराग गौतम दत्त सुरजित सैकिया हेमा दास प्रूव किया है जो पूरा देश भर में जो आसाम भी किसी से पीछे नहीं है अरुणाचल प्रदेश आप लोगों ने सबको पता है जो हम लोग बोलते हैं अरुणाचल प्रदेश के लोग इंग्लिश बोलते हैं उनके भाषा में बात करते हैं हिंदी ढंग से नहीं आता है वहां पे भी तावा आके मुंबई में भी हिंदी गानों का धूम मचाया है आप सबके पता है जाओगर भैया जो फुटबॉल में भी फुटबॉल में भी अंडर 19 में 2019 में पूरा नेशनल लेवल में भी उसने जलवा दिखाया है अरुणाचल छोड़ के हम सिक्किम जाते हैं सिक्किम को हम कोई हमारा मंच पे जो लोग बैठे हैं वो लोग भी भूल नहीं सकते हैं ऐसे कलाकार वहां से आया है जो हमारा डेनी एक्टर বাংলা আর হিন্দি মে ইতনা মুভি উনি দিয়া হে আমার ভারত কো যে উনকে কবি ভি কই নেই ভুল সকতে হে এইসে ওয়া সে একটা আয়া হে আপনারা শুনলেন মন্ত্রী টিঙ্কুরায়ের বক্তব্য এই ক্ষেত্রে পূর্বাশা আরবান হাটে চার দিন ব্যাপী সপ্তম পূর্বোত্তর যুব উৎসবের সূচনা করা হয়েছে বিশেষ করে আজ এই অনুষ্ঠানে সূচনা অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন যুব বিষয়ক ও ক্রীড়া দপ্তরের মন্ত্রী টিঙ্কুরাই সঙ্গে উপস্থিত ছিলেন মন্ত্রী শুক্লাচরণ নোয়াতিয়া বিধানসভার মুখ্য সচেতক কল্যাণী সাহা রায় সহ জেনেছি ছোট একটি বিজ্ঞাপন গ্রহতির সঙ্গে থাকুন